डेरे नी सफाई मुकम्मल हो चुकी है तो तेज़ बारिश आई है अल्हम्दुलिल्लाह। इस साइड पर जड़ी तूफानी बारिश अज जी डेरे पर सफाई करना सा अचानक तूफान आई गया और ये तकने होने लगे वे बड़ी तेज़ी नाल हवा चली रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हसन तुसा तकने यूट्यूब चैनल चौधरी हसन है कि सुबह सुबह ना टाइम है रात सोना डेरे पर मौजूद है। व्लॉग शुरू करन लगा बिल्कुल बच्चे चारा वगैरह बाया ये परली साइड तकने होना सफाई शुरू की है डेरे नी अजय सफाई शुरू की है तो पहले तूफान था झक्खड़ था बारिश भी पता लगना नाल ही आई रही है। दुआ करया करो कि बारिश अल्लाह पाक रहमत वाली दैन जिले झक्खड़ अछना बहुत लोगों का नुकसान होना दीवार टेई पैनियां कुछ चीज़ दीवार ना टकरानियां नुकसान होने इस तरह हूँ मैं सफाई करना लगे फिर गंद उड्री उड्री पिछा जाना बैक जाना मुड़ी मैं स्टॉप करी उड़ी है। बाकी बच्चे चारा वगैरह बाया है खाने लगे हुए पर यह प्रॉब्लम बनी गई है तो खैर होनी चाहिए जी। डेली व्लॉग शुरू होना सफाई करने नाल दिन नी जड़ी रूटीन है वह दसने नाल गोट फार्मिंग ने मतलब चंद गल्लां बातां तुसां मालूमात विच इजाफा करने मारियां तुसीं दसने। बाकी ये एरिया तकने होने लगे वे तुसां ना भरा सफाई करना तो तुसीं पता होना कि उस लैवल नहीं सफाई कियां नहीं नज़र आई रही माड़ियां नज़र नाल अगर कोई तकै कियां के इत्थै गंद उड्री उड्री पिछे जाना। हुण मैं ये चीज़ सोचना लग्या कि सफाई करां किस तरह खलसी झक्खड़ता फिर ही उसी बाकी जी इचरा बच्चे पत्तर वगैरह बाने तो अल्लाह खैर करसन सफाई है जी ये मुकम्मल करी तो भी तुसें दसा और नालों नाल भी तुसें इसका रिजल्ट है जरा दसा कि कैसी हो रही है और केड़ी हालत में हो रही है मेन चीज़ है। इस साइड पर जड़ी तूफानी बारिश नज़र आई रही है तुसा की दुआ करे कि अल्लाह पाक खैर ही करन और अगर बारिश आएगी तो इन्ना फिर नहीं चारा वगैरह खाना है अंदर लगे जा सन अंदरों में दौड़ी के ले जा सन। बाकी जी ये भी तेज़ी ना लगे चारा वगैरह खाने लगे मैं आखे अल्लाह खैर ही करन। बाकी सफाई अजे उत्थे ही है सफाई मजीद अगर को नहीं की सूरत हाल तको तुसें बाई सी के डेरे पर मौसम खराब हो गया सी अचानक तूफानी बारिश लगी हुई है ठीक है तूफानी ये तकने हो नीचे ये तकने हो लगे पे ओए होए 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 बहुत तेज़ है बारिश नाल झक्खड़ भी है वे डेरे नी सफाई मुकम्मल हो चुकी है तो तेज़ बारिश आई है अल्हम्दुलिल्लाह। नज़र मारो जी ओए होए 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 बहुत तेज़ बारिश है ये तक ही है ये क्या तकने जो लगे किस तरह पानी जाना टुरना बहुत खतरनाक बारिश है और झक्खड़ भी है नाल अल्लाह पाक खैर करन जी। नज़र मारनी हो जी बारिश होने तो बाद ए कोई मौसम हो गया और इस साइड पर भी तकनी अगली साइड पर बारिश अजे भी तेज़ बारिश लैनी है लगी भी उस पिछली साइड पर भी बारिश होनी है लगी भी इस साइड पर बारिश हुई तो आई है आसानी साइड पर और इसलिए कड़ियाँ लैनियाँ लगी हुई और पहले तेज़ बारिश हुई है। बाकी दुआ करे कि खैर होनी चाहिए डेरे पर ही तुसना भरा मौजूद है और अगर चारा बाहर पिया हुआ तो एक बार बारिश पी जाए फिर बच्चे नहीं खाने फिर वह जया जाना तो मारे बारिश छने थी पहले मैं सफाई करी डेरे नहीं उसके बाद जड़ा अंदर में सट्टी उड़िया हुआ मैं है कि जाया ना वह बच्चे जड़े खाई होने। बाकी दुआ करे खैर होनी चाहिए है कोई मौसम हो गया वह तूफानी बारिश आई है और अचानक आई है। मोर बोलने लगे उस साइड पर क्या तकने कितनी तेज़ बारिश लगी हुई है
तूफानी बारिश लगी हुई है। अगर तुम डेरे की सूरत हाल दसा ना तो यह सूरत हाल है। सारा डेरा इधर अगे तकने होना पानी। अगर सफाई ना होनी तो बहुत ज़्यादा मसला बनया, सारा गंद जमी जाया। मुड़े कल यकीन करो इतना जलील होना पाया ना, जलालत तो वैर जिसना कोई हिसाब भी कौन। चंगे रहे हाँ कि टाइम नाल सुबह सुबह सफाई करी ओड़ी है। हूँ डेरा साफ सुथरा, इतना बारिश पे गई है, चंगे ही हो गया। चलो बारिश पे गई है, अगर अल्लाह पा खैर करसन। कोई बकरियां न चरा शरा जंगलों में मजीद हो जासी, अल्लाह पा खैर करसन। बाकी यह सूरत हाल है, बच्चे अंदर ही चारा करने लगे वे। अज बाहर बारिश है। अच्छा जी, दोबारा आएगी है बारिश, काफ़ी तेज़ है हूँ भी। ठीक है, ये तकने ना लगे वे हूँ भी तेज़, अगर भी तेज़ बारिश हुई है। फिर खली गई सी तुसें जे तो मैं व्यू श्यू दसिया कि मौसम कैसा हो गया। अज डेरे पर ही फसी गया और बारिश लगी भी है। और अंदर जड़ा ना बच्चे चारा वगैरह बाया, बच्चे अज अंदर चारा खाने लगे थे। अच्छा जी, सारे दोस्त दुआ करो कि खैर होनी चाहिए। आसमानी बिजली नाल असां ने इलाके विच चकसवारी विच एक लड़का जानी बाजी हारी गया। सारे दोस्त दुआ करो कि अल्लाह खैर करन। हुणे ही बिजली कुछ जगह पर पई है, आसमानी बिजली। और इस टाइम बारिश गजनी बदल गजने लगे वे और बिजली चमकनी लगी बड़ी तेज़ी नाल। बाकी बड़े असां ने गल्लां बाणे न कि जेड़े तरीकेकार नाल हुण बारिश हो ही रही है, इस तरह पहले नहीं सी होनी बारिश। ठीक है, हाड़ जड़ा होना ना, जेठ हाड़ जिल्लै अद्धा विच जाना सी उल्लै बारिश होनी सी तेज़। ठीक है, लेकिन हुण जड़ा निज़ाम ज़िंदगी है ये कोई थोड़ा अजीब होया। अल्लाह पाक खैर करन जी। अल्लाह पाक हर बंदे पर अपना करम करन। और नौजवान वो बच्चा सी, ठीक है, उसने माँ बाप उसने वास्ते क्या सोचा होया उसी। बाकी दुआ करिया करो कि खैर वै तुसां जितने माड़े तकने ले आओ। बाकी बार बारिशा ना भी जी सूरत हाल सी तुसीं मैं दसी सी, बच्चे पत्तर शत्तर खाने लगे वे। और एक गल है, मैं अज बड़ा परेशान हाँ। वो मैं इस गल्ला परेशान हाँ कि अग्गे काफ़ी बार ना कि बही ना होना सी, लुंग शुंग ते रजी जाने सन। रजी अज भी जा सन, लेकिन अज थोड़े तंग होए वे इत्थै अंदर। उस तरह खुशी नाले नहीं खाने लगे। उन्हें नहीं भुख लगी हुई, अदारी गल है, खाने लगे वे। ज़रूरत है नहीं तो वैसे खान ना। बाकी है बारह नहीं सूरत हाल है। ठीक है, डेरे नहीं अज बारिशा की वजह नाल, ठीक है ना, डेरा सारा गिला होया और डेरे ना निज़ाम जड़ा वो दरम बरम होया। बाकी बच्चे अज अंदर चारा खाने लगे वे। इसकी वजह यह है कि बाहर है बारिश, तो बारिशा विच एक मिनट नहीं जाने। और गिद्दड़ है जड़ा जेड़ी अज तबाही गिदड़े पट्टी भी है ना, खास तौर पर साढ़े कोल का जेड़े बकरवाल लोग हैं वो लगे गए न डैमां पर, कुछ पहाड़ा च ले गए। असा ना डेरा जड़ा ना बकरियां जंगल एरिया में जानियां, इतनी तेज़ बारिश होनी है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम बड़ी जानी है। इतनी ज़्यादा कि हद ती ज़्यादा। जिला बहु बारिश वै उल्ला बंदा सारी गल है डेरे ने तरफ आई जाना, फिर बकरियां पिछू गिद्दड़ नुकसान करना काफ़ी ज़्यादा, फिर गिद्दड़ नुकसान करना। बाकी जी बच्चे चारा वगैरह खाने लगे वे अंदर ही। और दुआ करो कि खैर होनी चाहिए। ठीक है, अज बारिश बरनी है लगी भी। बाकी अज रजी का बकरियां भी नहीं चार लगियाँ। ठीक है, जिदा यकीन करो कि बकरियां और बच्चे बकरियां ने ना रजी का चारा करने दाड़ा बड़ी बेसकूनी जी हो जानी है। बंदा आपो पेट भरी का खाई किना है। और जड़े जानवर रखे हुए हैं रजी का ना खान, लेकिन अभी तक नहीं होना। कितनियां मेहनतां नाल, कितनियां मशक्कतां नाल ये ग्रेंडा आनी का नहीं बाना बहुत मुश्किल काम है। लेकिन फिर भी अपनी तरफों 100% कोशिश करी था कि रजी जान। लेकिन फिर भी शाम है जे काफ़ी टाइम रहना, शाम होना कि अपनी तरफों पूरी कोशिश करसा कि बच्चे जड़े ने रजी जान। ठीक है, ये बच्चे जड़े ने पेट भरी के चारा करी किन तो हूँ भी बिल्कुल लगे वे चारा वगैरह करने, कुछ परली साइड पर खाने लगे वे। दुआ करे कि खैर होनी चाहिए। अल्लाह पाक खैर करन, अल्लाह पाक करम करन। जिला बकरियां डेरे ने अंदर आईयां कोशिश करसा कि उल्ला भी तुसां की वीडियो दसा। हुण बच्चे बाहर निकलना है। ठीक है, बारिश तो हल्की हल्की लगी हुई है, लेकिन ये भी तंग ही पई गए अंदर भी अज। और बहुत ज़्यादा परेशान हो जाने जिला बारिश होनी है। ये तकने होने लगे मसें आंदा सुने प्रभु, इतनी मुश्किल पेश आनी है ना। बारिशा विच चारा बच्चों वास्ते जंगलों चो कपी तो आना नहीं, यकीन करो कि बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जानी है। बाकी दुआ करया करो जी जितने ही माड़े तकने लियो यूट्यूब अपनी फैमिली के, अल्लाह पाक आसानियाँ करया करना साने कम्में च।
और बाकी अज यकीन करो कि वाकई अज कम इंतहाई मुश्किल से। बाकी हुण बच्चियां की भुखे नहीं बच्चे तकरीबन अगर हूँ इन्ना की चारा ना लब्भे बच्चे अपना गुजारा करी सकने, ठीक है। लेकिन माड़ा ये दिल है अज भी कि बच्चे पेट भरी कै फुल पेट भरी कै बच्चे चारा खान। हुण बारिश फिर लैन पई है, हुण बच्चे अंदरे जा सन वो तो कने लगे वे जिसले मसां बाई है। हुण ये जड़े न ये भी अंदर नसने लगे वे। बारिशा विच बच्चे एक मिनट नहीं खलने, मतलब कि गिले नहीं अपने आप ही होने देने, इन्हां दी गल है। बाकी अंदर हुण जासन अंदर जेकर चारा वगैरह खासन और मैं छपरा ने अंदर ही ना की तां मारिया बाणा कि रज्जी जान, ठीक है, भुखे ना रहन। अच्छा जी बारिश रुकी है और बच्चे आए न बाहर पत्थर शतर खाने लगे वे। अल्हम्दुलिल्लाह के थोड़ा जहा टाइम हो गया बारिश रुकी है। अल्लाह पाक ना जितना शुक्र अदा करा उतना घट है। कियां के बच्चे जड़े ने अंदर बहुत ज़्यादा तंग होए वे सन, ये पत्थर ही नहीं सन खाने भी ऐसे सन बहुत घट खाने सन। बाकी कुछ देर बारिश खलती है, रहमत है, अल्लाह पाक खैर करन, रहमत वाली बारिश वह है। और अल्लाह पाक सारे मुसलमाना पर अपना करम फजल करन। बाकी जी अल्हम्दुलिल्लाह के बारिश होई गई है, बहुत अच्छा होया कि बारिश होई गई है। बकरियां ना चारा वगैरह हो जासी जंगल एरिए विच। बाकी शाम की जी रूटीन है कोशिश करी कि तुसीं दसां अगर दसी सकियां तो इस टाइम की जी सूरत हाल और रूटीन है ना जी है तुसां बिल्कुल तकी गणो। बच्चे खाने लगे पत्थर शतर जड़ा मलबा ना जड़ा खादे आए हुण सटना लगे हैं बाहर में। कियां कि बहुत ज़्यादा जड़ा ना इत्थे जमा ना करने अगे पते डेरे ने अंदर गंद ही गंद पे आए सारा जड़ा चेक बाहर सटना। हुण जड़ा पे चारा इन्हां वास्ते बेबा कियां कि टाइम को तकरीबन घंटा सवा घंटा रह गया तकरीबन बकरियां डेरे ने अंदर आई जासन। फिर फाइनली जी बारिश होने के बाद ए वै फाइनल व्यू और नीचे चरनियां लगियां बकरियां सोने परौनियां और बारिश हुण खलती है कुछ मिनट तकरीबन कोई चंद मिनट होए बारिश है जी खलती है। और अज हालत जी तकी सकने हो तुसां ये तकने कपड़ियां शपड़ियां की हालत ये तुसने परौनी कदे कदे बनी जानी है। कोई मसला नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई कुछ नहीं, अक लानी रोज़ी कमानी चाहिए और करनी है अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी जी जितने भी तकने ले है वो दुआ करिया करो खैर मैं कर। बाकी जी सारे बंदे मुसलमान भैन भरावां वास्ते दुआ करिया करो कि अल्लाह पाक आसानियां पैदा फरमान हर बंदे वास्ते। बाकी खैर होनी चाहिए इंशाअल्लाह ताला। तुसीं व्यू चेक करवाया वै कितना सोहना हो गया वै और बाकी इंशाअल्लाह नालों नाल तुसीं रूटीन दसां। अज जी अंदर आह्ले पासे जानियां लगी हुई कियां कि मौसम ठंडा अज कुछ बकरियां ने बच्चे जड़े ने पीने लगे दुद्ध शुद्ध अज काटियां न बाहर।